चलिए, अब इसके अलावा आपके बॉडी में कुछ स्पेशल पॉइंट बता देता हूं। अब आपकी बॉडी में कुछ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, कुछ एक्सलेशन के दौरान और कुछ इनहेलेशन के दौरान। ये सब भी सुन लो, कभी एग्जाम में आ जाता है। एक है कफ, खांसी। खांसी बोल रहा हूँ, नॉट स्नीजिंग। स्नीजिंग नाक से होता है और खांसी बकल कैविटी से होता है। कफ और एक है स्नीजिंग, दोनों की बातें हम करेंगे। आपको स्नीजिंग पता है नेजल पैसेज से होता है और कफ बकल कैविटी से होता है। लेकिन आपको पता है कि नेजल पैसेज भी अंदर जाके नेजल रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कंटिन्यू हुआ है और बक्कल कैविटी भी अंदर में इनडायरेक्टली रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से कनेक्टेड है, याद करो। तो खांसी में क्या होता है, ये दोनों एक्सेलेशन के दौरान होता है, समझते हैं। खांसी में क्या होता है, जब कई बार वो, ये किस खांसी की बात कर रहे हैं, ये रेगुलर कफ की बात नहीं कर रहे हैं। कई बार क्या होता है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कुछ ऐसा चीज चला गया जो नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि वो एयर पाइप को ब्लॉक कर देगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा। जैसे ही वो ग्लॉटिस से गिरता है नीचे ट्रेकिया में, वैसे ही आपको कफ स्टार्ट हो जाता है। देखोगे कई बार फूड पार्टिकल चले गया अचानक से, तो होता क्या है कि वहां के जो सीलिया है, सीलिया तो उसको बाहर एक्सपेल करने का कोशिश कर ही रहा है। जैसे वहां जाता है ना, तो वहां का जो ग्लैंडुलर सेल है ना, वो एक्सेस म्यूकस भी सिक्रीट करता है और इरिटेट हो जाता है, क्योंकि उसको सॉफ्टनेस पसंद था यार, कि हार्ड पार्टिकल वहां कहां से चला गया। वो इरिटेट होता है और सीलिया उसको एक्सहेल आउट करता है। और याद करो, ट्रेकियल सीलिया एक्सपेल द म्यूकस आउटसाइड टुवर्ड द बक्कल कैविटी, और फिर बक्कल कैविटी से बाहर निकल जाता है। तो ये तो काम किसका हो गया, कफ का। अब आते हैं स्नीजिंग। अगर कई बार क्या होता है, नेजल पैसेज में कुछ ऐसा उटपटांग चीज घुस जाए, नेजल पैसेज में, मैं यहाँ पे उसकी बात नहीं कर रहा हूँ कि नीचे ट्रेकिया तक चल गया, ये नेजल पैसेज याद करो। तो इसमें कई बार जब उटपटांग चीज चल जाता है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे नेजल पैसेज के सेल्स हैं वही कोल्डनेस का शिकार हो जाते हैं और वो एक्सेस फ्लूइड सिक्रीट कर रहे होते हैं, तब भी स्नीजिंग होता है। तो स्नीजिंग और कफ दोनों एक्सहेलेशन के दौरान होता है, और ये हमारे बॉडी का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। अगर स्नीजिंग ना हो ना, तो नेजल पैसेज में आलतू फालतू चीज जम जाएगा, आपका नेजल पैसेज ब्लॉक हो जाएगा और आपका एयर पैसेज ब्लॉक हो जाएगा, आपका डेथ भी हो सकता है। और अगर कफ जो हो रहा है, वो कफ अगर ना हो, तो आपके ट्रेकिया में कुछ उटपटांग चीज लग जाएगा और एयर पैसेज ब्लॉक हो जाएगा, आपका डेथ भी हो सकता है। इसलिए दीज आर प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म ड्यूरिंग एक्सहेलेशन प्रोसेस। अब आता है इनहेलेशन में। एक तो फेमस है हिकअप, हिचकी। हिचकी का क्या है कंसेप्ट समझो। होता क्या है कि हिचकी, ये सब बकवास बात है कि कोई किसी को याद कर रहा है तो उसकी वजह से हिचकी होता है, ये सब बकवास बातें हैं। हिकअप, हिचकी कैसे होता है, ड्यू टू सडन इनहेलेशन। हिकअप इज एक्चुअली सडन इनहेलेशन ड्यू टू ट्विस्ट इन रेडियल मसल ऑफ डायफ्राम। इसका कंसेप्ट समझाते हैं देसी घरेलू ट्रीटमेंट से। सुने होंगे कि जब हिकअप आए, हिचकी आए, तो पानी पी लो। सुने हो, पानी पी लो। अगर खाना खा रहे हो तो पानी पी लो, अगर खाना नहीं खा रहे हो, हिचकी आ गया तो भी पानी पी लो। क्यों बोलते हैं ऐसा, सुना ध्यान से। आपको पता है कि स्टमक के जस्ट नीचे क्या है, वो पूरा एब्डोमिनल कैविटी के जस्ट नीचे डायफ्राम है। तो जब आप पानी पिएंगे तो बताओ, पानी का कोई भी डायरेक्शन होना है नहीं, तो उसका डायरेक्ट क्या हो जाना है, एब्जॉर्प्शन। तो पानी डायरेक्ट कहां पहुंचेगा, पहले डायरेक्ट पहुंचता है वो कहां, स्टमक में। तो जब आप एक्सेस पानी पिएंगे, तो जब तक वो एब्जॉर्ब होगा उससे पहले जाके स्टमक में कुछ जगह बनाएगा, स्टमक को फुलाएगा, उसके नीचे डायफ्राम है। तो एक्चुअल में होता है क्या, कई बार डायफ्राम का जो रेडियल मसल में उसमें ट्विस्टिंग आ जाता है अचानक से। मुझे बताओ, डायफ्राम का रेडियल मसल तो इनहेलेशन करा रहा था, और जब उसमें वो आ गया अचानक से ट्विस्ट हो गया रेडियल मसल, तो इनहेलेशन में प्रॉब्लम आ रहा है, इनहेल आप नहीं कर पा रहे हैं। तो पता है, जब आप पानी पिएंगे, जैसे ही पानी पिएंगे, तो आप क्या करेंगे, उसको ट्विस्टिंग को एक तरीके से रिलीज कर देंगे। तो ये जो आपका ट्विस्टिंग हुआ है, ये पता है ट्विस्टिंग हुआ कैसे, ये ट्विस्टिंग इसलिए हुआ कि जब आप कोई भी ऐसा चीज एयर के द्वारा इनहेल कर रहे थे, तो ऐसा लगा रेस्पिरेटरी सिस्टम को कि ये आपके लिए हानिकारक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जाने वाला था और आपको लगा हानिकारक है, इसलिए रेडियल मसल में हो गया ट्विस्टिंग और इनहेलेशन को स्लो कर दिया। इस हिकअप में देखना, नाक से एयर नहीं ले पाते हैं, मुंह से लेते हैं, नाक से एयर जा ही नहीं पाता है क्योंकि रेडियल मसल हो गया है कॉन्ट्रैक्ट, सॉरी ट्विस्ट। तब फिर पानी पी के उसको सही करते हैं, पानी पी के सही करते हैं तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट भी फ्रेश हो जाता है और उससे रेडियल मसल में ट्विस्टिंग भी क्लियर हो जाता है, और तब तक आप इनहेलेशन फील करते। ये हुआ इनहेलेटरी मैकेनिज्म। फिर आता है यॉइंग। कई बार अचानक से मुंह फाड़ के भी सांस लेते हैं, इनहेल कर रहे हैं, हालांकि इनहेलेशन नोजल पैसेज से होता है, लेकिन मैंने बोला था इनहेलेशन कई बार माउथ से भी कर लेते हैं एज पर रिक्वायरमेंट। तो क्या होता है कि कई बार आपके बॉडी में CO2 का कंसंट्रेशन एक्सेस बढ़ चुका है और O2 का कंसंट्रेशन कम हो चुका है।
ऐसा कब हो सकता है? जब आप ऐसे एरिया में रह रहे हैं जहाँ क्राउड है, ठीक है, या फिर आप इनहेलेशन नाक से नहीं कर रहे हैं ज्यादा अच्छे से, तो क्या होता है बॉडी में O2 कम हो जाता है, CO2 ज्यादा हो जाता है, तो उसके चक्कर में क्या होता है मुंह फाड़ के O2 ले लेते हैं, यही है योइंग, उबासी। एक बार सिंगल डीप इनहेलेशन कर लेते हैं, इसी को बोलते हैं उबासी, मक्कल कैविटी को यूज करते हुए। तो हिकफ और योइंग ये दोनों इनहेलेटरी मैकेनिज्म है, और कफ और स्नीजिंग ये दोनों एक्सेलेटरी मैकेनिज्म है। इसमें कोई डाउट है? अच्छा, एक कंसेप्ट और, हिकफ में आवाज आता है, सुने होंगे, हिकफ में आवाज आता है। तो होता क्या एक्चुअली, मैंने भी बोला ना कि हिकफ में क्या होता है, इनहेलेटरी प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म, इनहेलेशन अचानक से रोक लेते हैं। तो जैसे ही एयर एकदम से वोकल कॉर्ड के सामने से, वोकल कॉर्ड है ना याद में, याद करो लैरिंग्स में, उसके सामने एकदम से एयर खाली हो जाता है, तो दोनों वोकल को टकरा जाता है, उसकी वजह से आवाज आता है, उसकी वजह से ही आवाज आता है, ठीक है। सो दीज आर द प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म। अब हम एक एक करके कुछ स्पेशल पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं और चैप्टर को समाप्त कर देते हैं। दीज आर द स्पेशल पॉइंट, इसमें ज्यादातर स्पेशल पॉइंट आपको मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। एक एक करके डिस्कस कर लिया जाए, कर लेते हैं। एक काम करो, पहले जितना भी पढ़ा है उसको पहले एक बार देख लो, फिर इस सभी स्पेशल पॉइंट को एक बार में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। यहां तक देख लो पहले, यहां तक, ठीक है।